अस्सलाम वालेकुम गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज की मॉर्निंग में ये देखिए मेरे पास कौन आया हुआ है। सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और देखिए क्या कर रही है। ये है मेरी छोटी प्यारी सी। मैं सो रही थी तो ये देखिए बिल्कुल मेरे पास आ गई। इसको बहुत पसंद है मेरे साथ में सर्दियों में बैठना। ये देखिए क्या खा रही है चुन चुन बेटी? चुन चुन, ओ नहीं नहीं नहीं, काटी नहीं करनी। सो जाओ, go to sleep, good night, good night। सो जाओ ना शहजादी, सो जाओ, गुड नाइट। गुड मॉर्निंग, कैसी हो?